तो गाइस ये है हमारा पैरेट जो कि अभी एक कपड़े के ऊपर बैठा हुआ है ना, जिसने कल रात को एक अंडा दिया था। देखो, ये मेरे पैरेट ने कल रात एक अंडा दिया, पर इसका पैर नहीं है, ये हर साल अंडा देती है। इसके अंदर से बच्चा शायद ही निकलेगा। इसका एक पैर था पर वो बिल्ली खा गई। अभी इसके एक ही अंडा हुआ है, शायद तक और हो सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपडेट पाने के लिए लाइक सब्सक्राइब करें।